हाँ भाई, तो ओनली देसी की नई वीडियो आई है और ऐसा हो नहीं सकता कि हम ना देखें। एज यू गाइज नो, इट्स वन ऑफ दोज वीडियोज, वन ऑफ दोज चैनल जिसका हम एक्चुअली ईगरली एक्चुअली वेट करते हैं। सो लेट्स गो एंड चेक इट आउट। A movie that actually I'm just going to let the men in white explain this one. आदमी जो बाजी लगाता है, जो बाजी खेलता है, उसमें कितना करेक्ट जाता है, बाजी जीतना, किस तरीके से जीतता है अपनी बाजी, वो फिल्म के हाईलाइट है। एक और बार बाजी, वो बाजी जीत जाता है, बाजी बाजी करे। What? डायरेक्टर्स तो वो कमाल के हैं, बहुत होमवर्क करके आते हैं। इतना होमवर्क कि कौन सी मूवी से कौन सा सीन कहाँ कितना कॉपी कर रहे हैं, वो सबके जाके कंफ्यूजन ही होनी चाहिए। बाजीगर Starring Rocky as Shobha, the most dukhiyari, bebas, abla, charma, I just want to see her smile. आवाज में. I just want to see her smile one time. This woman, अगर एक trauma को कहना कि इंसान बन के दिखाओ, तो ये बन जाएगा. Just, oh my god, the depression, bro. Like, seriously, दर्द होता है. अजय कहाँ है? Has anyone ever seen her happy in any movie? इस्मायूस मीना का बेटा है अजय, with green eyes. अजय की आंखें कमजोर हैं, इसलिए कुछ भी क्लियरली देखने के लिए उसे अपना चश्मा उतारना पड़ता है। You never noticed that, bro. The fuck? And together, these two will show you how not to use a spoon. एक का तो पूरा मुंह ही नहीं खुलता, and other one is just deep throating the spoon for some reason. Yo, when Shahrukh does something, he does it properly, bro. Ajay's childhood was tough. उसने जूते पॉलिश किए, कार साफ की, और ऐसा करते करते 20 साल बाद he is still jobless. मुझ जैसे बेरोजगार से प्यार करती हो. But beside गरीब life, he also has a love life. Ajay is seeing the makeup, bro. Even though he should totally be seeing a dentist right now. Oh my god. अभी तो बस प्रमोट करता है, तब खाता भी था क्या? Ajay is also going through some crazy hair fall. That's smoker's teeth, by the way. If you keep smoking, this is what happens to your teeth. And he's so young back then. Like, this is young Shahrukh, bro. So, yeah. ऐसे बाल तो मेरे भी हैं, लेकिन सर पे नहीं. Seema really loves Ajay. अरे रे रे रे. Ajay is also madly in love with Seema, who in heavy makeup straight up look like Tatya Vichu. But sometimes, god damn, she's hot. Wait, how old was she again? 18? Disgusting. I hate calling young women hot. Don't judge. सीमा की फैमिली में है उसकी बहन प्रिया। हाँ, इसका हमें जैसे मिल्फ्स के साथ एक कनेक्शन रहा है ना। वाला। And his father Madan Chopra. Madan Chopra नाम है मेरा। Who is also a car racer. So welcome to middle class वाला Formula One Grand Prix, जहाँ Madan Chopra का मुकाबला होगा with Vicky Malhotra with brown eyes. But Vicky जानबूझकर रेस हार जाता है, because he's not Michael Schumacher. He's more like Michael Schumacher. इसको लड़की चाहिए। मैं रेस हार क्यों गया? तुम्हारे लिए। मदन चोपड़ा विंस बाजीगर की बाजी ब्रेकिंग अ स्वेट और रेस हार के भी विकी इज लाइक बट लेट मी टेल यू इट्स नॉट जस्ट विकी हु इज वेट राइट नाउ ओह शिट विकी से पहली मुलाकात में ही प्रिया को उससे प्यार हो जाता है बिकॉज इट्स अब्बास मस्तान्स मूवी और वो होमवर्क करके आते हैं एंड नाउ प्रिया इज लूजिंग हर शिट letting her imagination go wild and wants to bang him in every possible avatar. Oh my like god. Like this Chandni Chowk wala Zorro. Lekin yaar kuch bhi bolo, is mask ka istemal to aaj bhi hamare samaj mein kiya jata hai. Aur Priya ko pyar hai brown aankhon wale Vicky se. This was cosplay before cosplay. Aur Seema ko pasand hai hari aankhon wala Ajay. Aur Ajay ke sath regular park aur amusement park mein ghumne ke baad, road mein khulle aam naachne ke baad, Seema kehti hai. Is tarah chup chup ke milna mujhe acha nahi lagta. To wo bhag ke shaadi karne ka faisla karte hain. Wo kaun sa tohfa hota hai jo shaadi ke baad एक पति अपने पत्नी को पहली बार देता है और सीमा साथ में मेले में मिलने वाला मंगलसूत्र भी लाई है आई जस्ट लव द फिनिशिंग ओह माय गॉड फोटो क्या नेल कलर से काटी थी एंड नाउ अजय इज बीइंग अ लिटिल नॉटी क्या करें मुझे बोलिए आई रिमेंबर दिस सीन ब्रो आई हैव सीन दिस मूवी प्लीज मुझे नीचे उतारो मुझे डर लग रहा है और जब रोलर कोस्टर पे और इधर-उधर चढ़ के नाच रही थी तब हाइट से डर नहीं लगा अब अजय और सीमा शादी से पहले अपना फ्यूचर प्लान करने लगते हैं दे वांट टू हैव टू किड्स 3 बीएचके अपार्टमेंट 1 फार्म हाउस एंड जी हां अजय इज अ साइकोपैथ नाउ सीमा इज डेड लेकिन उसकी फैमिली को ये नहीं पता कि सीमा खुशी-खुशी मरी थी लाइक सीरियसली इनफैक्ट वो तो हंसते-हंसते मरी थी ओह माय गॉड उसको मिलता है सीमा का गंदी राइटिंग वाला सुसाइड नोट जिसमें खुदकुशी की स्पेलिंग रॉन्ग है और सही भी कैसे होगी क्लासेस तो वो अटेंड करती नहीं थी रवि आएगा, तो बता दूंगी, वो नोट ले लेगा। लेकिन प्रिया को यकीन हो जाता है कि सीमा का वारंट हुआ था
जब उसके घर ये आता है। उन्होंने मंगलसूत्र खरीदा था, मिल के कुछ पैसे बाकी, मगर उन्होंने तो यही का पता लिखवाया था। क्या लड़की थी भाई, करने वाली थी शादी भाग के, और मंगलसूत्र का बिल बाप भरेगा। अब रियलिटी हेल्प फ्रॉम हिज क्लासमेट एंड अ पुलिस करण इन कॉलेज, दिस रियली यंग स्टूडेंट, चूतियों की तरह हाथ पे उसका नाम लिखा करता था, फिर घर जाके बाथरूम में उसी हाथ से नाम मिटाया करता होगा। What? हैंड वॉश करके ऑब्वियसली। इनकी खत्म हो चुकी है, अब मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। प्लीज करण। ठीक है। What a simp. अब प्रिया मिलती है रवि से, जो सीमा के लिए नोट्स लिखा करता था। सारे नोट्स मैं कॉपी करके तुम्हें दे दूंगा, और यही सोचता था कि वो भी मुझसे प्यार करती थी। That's the problem with boys यार, अगर कोई लड़की तुमसे अपना काम करवा रही है तो उसका सिर्फ एक ही मतलब है कि वो तुमसे अपना काम करवा रही है। रवि के पास है अजय की फोटो, लेकिन इससे पहले कि वो प्रिया को फोटो दिखाए, अजय वहां आके Hey, Shahrukh, OG actor, bro. Oh my goodness, bro. What's going on? फिर प्रिया उसके रूम में जाती है, and she is completely shocked to see such a big hostel room. That's like 10 crore का apartment in Mumbai. फिर हमें पता चलता है कि Vicky and Ajay are not two different people. Yeah, no shit. Not for a single second I thought they're two different people. फिर flashback में हमें पता चलता है कि एक बार मदन चोपड़ा ने अजय के पापा की कंपनी से पैसे चुराए थे। मुझे माफ कर दो। लेकिन उसे माफ कर दिया जाता है, क्योंकि कोई गलती नहीं करूंगा भाभी, बड़े और ये भाई होता है ना उसका, हाँ, ये भाई होता है उसके बाप। माफी मिलने के बाद मदन चोपड़ा बहुत मेहनत करते हैं। He makes a great plan for Ajay's dad, and it looks like this. तुमने वाकई बहुत अच्छा प्लान बनाया, इससे हमारी कंपनी को करोड़ों का फायदा होगा। There are no notes, measurements or details in this. It's just a drawing of buildings, but somehow one point perspective है नहीं, I think. और एक दिन मैं असम जा रहा हूँ, वहाँ मैंने एक चाय का बागान खरीद लिया, लौटने में कई महीने लग सकते हैं। क्यों भाई, खुद चाय की पत्तियां तोड़ेगा क्या? अब उन्हें कोई चाहिए जो उनका बिजनेस संभाले, और क्योंकि मदन चोपड़ा पहले भी पैसे चुराते हुए पकड़ा गया था, तो पावर ऑफ अटॉर्नी देने के लिए उससे अच्छा कैंडिडेट कौन हो सकता था? ये पावर ऑफ अटॉर्नी है, फैक्ट्स ब्रो, राइट? एंड व्हेन दे कम चोर के हाथ में दे देते हैं, मदन चोपड़ा ने सब कुछ अपने नाम करवा लिया होता है। अब उसके पास सिर्फ एक चीज नहीं है, भाभी। तुम जैसी खूबसूरत औरत कहां नहाएगी? बट मदन चोपड़ा के पास भले ही पावर कहां नहाएगी, अजय के बाप के पास पावर ऑफ अर्थांगिनी है। विश्वनाथ शर्मा की पत्नी हूँ, और वो उसे श्राप देती है। क्या हो जाएगा? Then they get gareeb as hell, but his wife is with him, but his breath smells so bad, even she's like, get the fuck out of here. और तभी अजय के पापा को गरीबी के सदमे से हार्ट अटैक आता है। oh, no. अजय की माँ भागती है। I like how वो बुड्ढा बताने आया कि तेरा पति रोड पे पड़ा है, लेकिन उसकी हेल्प नहीं किया। Because उनके पास नहीं था AP का रेनकोट, आज के हमारे स्पॉन्सर। What? Let me tell you more about AP का रेनकोट. I'm just kidding, guys. I'm just kidding. Sorry. Now his father is... Bro, I was like, what the fuck? Are you serious right now, bro? Wow, that was... He got me, bro. He got all of us. Don't lie. He got you too. Yeah. Dad, ये देख के छोटा अजय कहता है, बीमार मुन्नी को भी बाहर बारिश में ले जाता हूँ, मर गई तो मदन चोपड़ा तो है ही ब्लेम करने के लिए। And after 4 dramatic zoom in, मुन्नी dead. बहन और बाप के मरने के बाद अजय looks at the god and doesn't say anything. साइलेंट ट्रीटमेंट दे रहा है, और तब से अजय ने सोच लिया था कि मदन चोपड़ा को छोड़ के बाकी सभी इनोसेंट लोगों को मार डालेगा। अब मदन चोपड़ा प्रिया की सगाई विक्की से कराना चाहते हैं। फौरन अपने माँ बाप को बुला लो। लेकिन विक्की झूठ कहता है, मेरे माँ बाप इस दुनिया में नहीं है। क्या? Why is she surprised? तूने कभी अपने बॉयफ्रेंड से पूछे नहीं कि तेरे घर पे कौन कौन है? इतना तो मैं पैकेज डिलीवरी वाले भैया से पूछ लेता हूँ। सगाई वाले दिन शॉपिंग मॉल पे प्रिया मिलती है सीमा की दोस्त अंजलि से, जिसे लगता है कि मैंने आपको पहले भी कहीं देखा है। प्रिया उसे सगाई में बुलाती है, लेकिन आज तो मुश्किल है, मेरी नाइट ड्यूटी है। और अंजलि के कमरे में पता चलता है कि वो मॉल से वही शर्ट खरीद के लाई है जो उसने ऑलरेडी सीमा के मरने से पहले पहनी थी। Why do I notice these dumb things? Why do you, bro? She realizes that how do you? सीमा को मारा था। Now she wants to inform her, लेकिन वो एंगेजमेंट में नहीं जा सकती क्योंकि मेरी नाइट ड्यूटी है। So she calls her, मैं नाइट ड्यूटी है। विक्की फोन उठाता है, और कॉल के बाद बिकॉज शी हैज अ नाइट ड्यूटी, वो नाइटी पहन के टीवी देखने बैठ जाती है, और तभी विक्की आके वो फोटो खा जाता है। This guy just loved eating inedible stuff. I think that's from the movie. And after this murder, movie ज़्यादा serious ना हो जाए, इसलिए we have Johnny Lever doing his goofy Charlie Chaplin activities. ये जाता क्यों नहीं रे? कोशिश कर जाएगा. That's what she says. Finally the day comes, जब मदन चोपड़ा विक्की को power of attorney दे देता है. तुम्हारे नाम ही power of attorney बनवाई है. चोपड़ा साहब, ऐसी power of attorney तो बहुत भरोसे वाले आदमी को दी जाती है. अभी ने कौन बताया कि विक्की भरोसे वाला नहीं, विक्की तो भोसले वाला है. और अब विकी ने सब कुछ अपने नाम करवा लिया है। एंड टू सेलिब्रेट ही गोज टू पार्टी एंड कम्स द 90s मोस्ट पॉपुलर सॉन्ग। ये काली काली आंखें गोरे गोरे गाल। इस गाने का नाम है काली काली आंखें जो मेरी नहीं है। बहन गोरे गोरे गाल भी नहीं है, सो लेट्स जस्ट नॉट फाइंड लॉजिक। ओह डैम ब्रो, यू डिडंट हैव टू। अजय की आंखें थी ग्रीन, विकी की आंखें थी ब्राउन, देन व्हाई इज इट ब्लैक राइट नाउ? और जब वो दोनों लेंस पहन लेता है
तो दोनों आंखें ब्राउन हो जाती है। But then Priya finds out everything when she goes to Ajay, aka Vicky's house, जहां उसे दीवारों पे अजय का पहले से बनाया हुआ प्लान दिखता है, जो कि है चोपड़ा को क्रॉस आउट करके ऊपर शर्मा लिख देना। Still a better plan than the one Madan Chopra made. Yeah, bro. Now Priya is livid. लेकिन फिर अजय बताता है कि कैसे गरीब होने के बाद उसके पापा को हार्ट अटैक आया था। And now she's feeling bad for Ajay. Bitch, वो चिड़िया उड़ मैना उड़ टाइप पूरी सीमा उड़ा दिया, दो और इनोसेंट लोगों को मार डाला, but she's feeling bad for Ajay. His dad died because obviously he had some underlying heart disease. एक दिन के स्ट्रेस से कोई हेल्दी आदमी मर नहीं जाता। Madan Chopra didn't kill anyone. Now Madan Chopra is here with his gunde. He just scammed her. शायद पार्ट टाइम मल्टी लेवल मार्केटिंग भी करते हैं। They beat Ajay and उसकी माँ. And after seeing उसकी माँ का absolutely low effort roof sa blood, हमारा Clark Kent Superman बन जाता है। फिर वो एक पुतले पे fish tank फोड़ देता है। Fish tank घर के बाहर कौन रखता है भाई? But no fishes were harmed. That's for sure. And now Ajay is mad. Dog with that vibrating mouth. Paper is not the only thing he's eating. Bro. Then फिर finally police आते हैं with guns and they stop Ajay by shooting him with उसकी माँ का वास्ता. लेकिन तभी मदन चोपड़ा अटैक्स हिम और अजय कहता है हरी बैटमैन वर्सेस सुपरमैन सेकंड ड्राफ्ट व्हाट द फक ब्रो, तुम्हें तुम्हारी माँ का वास्ता, रुक जाओ। और वो रुक गया। ये सब हॉलीवुड चुरा रहा है ब्रो, बॉलीवुड हॉलीवुड से चुराता है, फिर हॉलीवुड दोबारा बॉलीवुड से चुराता है। दैट्स द सर्कल वी लिव इन। हरी घास पे बंदर का झोपड़ा, तेरी माँ का मदन चोपड़ा। ओह शिट। मॉरल ऑफ द स्टोरी, लड़कों को पसंद आएंगे तो सिर्फ टॉक्सिक लड़के, और जो लड़के सच में केयर करते हैं वो पेड़ के पीछे खड़े होकर सब देखते रह जाएंगे। फैक्ट है ब्रो, बाज़ीगर। फैक्ट है खान। Oh hello DCs, if you enjoyed the video then please hit that like button, it really helps us, and you can also follow us on Instagram at only_DC. Like दबाना बनता है। And yeah, I'll see you guys in the next one. Peace. Like तो बनता है। वैसे तो I'm all about equality and freedom and fairness, but these things don't get you anywhere in life. Very sad reality of life. किसी के साथ जितना अच्छा करोगे वो आपके साथ उतना बुरा करने के लिए comfortable हो जाएगा। उसको कोई मुश्किल ही नहीं होगी आपके साथ बुरा करने में, क्योंकि लोगों की फटती बुरे लोगों से है, अच्छे लोगों से नहीं है। और जिससे फटती है उसके साथ आप बुरा नहीं करते हो। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? That's all I'm gonna leave you guys with. Take care.